एक नया नाविक अंग्रेजों की कहानी में आता है एक नया कैप्टन और ले के जा रहा था और पड़े जहाज का कैप्टन था और उस जहाज को ले के जा रहा था और अमेरिका की तरफ लंडन में उसका व्याह हुआ अमेरिका के लिए यात्रा पे था और उसी समय उसके नई दुलन साथ थी शादी हुई थी पती-पत्नी में भड़ा प्रेम था लव मैरेज थी ओ भाई और प्यार खूब और भाई क्या करें और दून वहां पर यह अरेंज मैरेज का सिस्टन होता है नहीं मैरेज हो जाती यह भी चलो शुक्र की बात है तो क्या है तो उन्होंने वह साथ था अचानक समंदर भी तूफान आया लोगोंने कहा डूब जाएगा डूब जाएगा डूब जाएगा सारे लोग नीचे वो क्या होते अंदर केविन में नीचे चले गया वो उपर उसके उपर जो जहाँ पे बाहर समुद्र को देख रहा था वहां खड़ा होना खत् खुद जहाज को देख रहा था कि समुद्र में यह डूब तो नहीं जाएगा जैसे यह बोल रहा था उसी समय उसकी पत्नी नीचे से केविन से निकल के उपर आई उन्होंने अपने पती से पूछा क्या डर नहीं लगता तुम्हें कितनी तेज तूफान चल रहा है कहीं सम क्यों नहीं लगता जर तो उसी ने तत्काल उसने तलवार निकाली और अपनी पत्नी के अगदम धार दार तलवार पत्नी के गले पिचिकाती तो उसे अगदम गले पिचिकाती कहा क्यों डर नहीं लगता हसी हटा लो इसे बिल्कुन डरती तो उन्होंने कहा क्यों तलवार मार देती है माना पर तलवार हाथ में किसके है ये जानती हूँ ये मेरे प्रियतम मेरे पती देव के हाथों में तलवार है उसने बोला देखो तुम्हें एक संसारिक पती पे इतना विश्वास है जो परम प्रभू ये मुसीबतें ये दिक्कतें ये सब चीज़े है लेकिन ये ये हाथ में किसके है ये हाथ में किसके मेरे प्रभू के हाथ में है ये लाइन सुनते हूं ना काबू में मजधार उसी के हाथों में पतवार उसी के हरी आप ही उठाएं तेरा भार हरी आप ही लगाएं तुझे पार उदासी मन काहे को करे तेरा राम जी करेंगे ये निर्दोष नाम के महत्मत है निर्दोष नाम के उन्होंने ये लिखाएं गर निर्दोष तुझे क्या डर है पग पग पे साथी इश्वर है प्रभू आप ही उठाएं तेरा भार उदासी मन काहे को करे तो ये बात पक्की कीजिए आप तो केतना आपकी मन्जिल हूँ मैं मेरे मन्जिल आप है क्यों मैं तूफा से डरूं मेरा साहिल आप है कोई पूफानों से कह दे मिल गया साहिल मुझे आपके नजरों ने समझा किसको कहेंगे ये बातें ये एकमत ठाकूर से कही है क्योंकि किनारा हुई है ठीक हैं आप लोगों को हम लोगों ने बता रहता एक नया नाविक अंग्रेजों की कहानी में आता है ये अंग्रेजों की आख गाता है एक नया कैप्टन कैप्रेजों को हम एकमतिए